घर से निकला बार में, बाल थे खड़े हुए, सनग्लासेस नकली रिबन के पड़े हुए। वैसे गर्मी बहुत थी, साथ हॉट फ्रेंड थी, जूते मेरे नाइकी और जीन्स मेरी फेंडी। इसी बात से अनजान था, साथ एक मेहमान था, इसी बात का तो मान था, अपने काम में महान था। डरते उससे सारे, उसका इतना बड़ा नाम था, तू उसको नहीं क्या जानता? चलते फिरती सीसीटीवी, किसके साथ किसकी बीवी, किसकी बहू घुट के जीती, किसकी सास किसने पीटी, किसकी जीन्स कितनी भीड़ी, किसकी जीन्स कितनी नीची, किसकी पुश्ते दारू पीती, किसने शादी नहीं की दी। आंटी जीती नहीं ऑक्सीजन पे, आंटी को हर मील में चाहिए चुगली। आंटी से रहे सब परेशान, औरों के मैटर में करती है उंगली। भाग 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 आई चुगली वाली आंटी, भाग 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 आई उंगली वाली आंटी। बात का पतंग ये दुगनी वाली आंटी, चुगली वाली चुगली वाली चुगली वाली आंटी। भाग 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 आई चुगली वाली आंटी, भाग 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 आई।